हाँ, तो वेलकम बैक गाइस। आ चुका है आज फिर से हमारा एक मस्त सा प्रोडक्ट जो कि अपने सेटअप में चार चाँद लगा देगा। तो अपने सेटअप को अपग्रेड करने के लिए मैंने एक फिर से एक प्रोडक्ट मंगा लिया है जो कि है हमारा कीबोर्ड। मैंने बहुत दिन से सोच रखा था कि एक मैकेनिकल कीबोर्ड लूँगा ही लूँगा, क्योंकि मेम्ब्रेन चलाने में वो मज़ा नहीं रहा, क्योंकि उसमें ना कोई साउंड, ना ही बहुत सारे इफ़ेक्ट, लाइटिंग इफ़ेक्ट वगैरह थे। तो इसलिए मैंने सोचा कि कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा, कुछ तो लेना पड़ेगा तगड़ा सा। तो ये मैंने ऑर्डर कर लिया था, तो ये मुझे रिसीव हो चुका है, जो कि देख सकते हो। मैं इसको ओपन कर रहा हूँ और इसमें एक की कैप कूलर और दो स्विचेस मिल जाते हैं जो कि ऑटोम्यू के स्विचेस हैं, जो कि बहुत अच्छे माने जाते हैं, बहुत ज़्यादा रिलायबल। और 50 मिलियन की स्टॉक दिए गए हैं। तो और इसमें एक इसका केबल मिल जाता है और ये हमारा ख़तरनाक सा कीबोर्ड, जो कि दिखने में वाइट बहुत ख़तरनाक लगता है। तो पहले तो मैंने इसको अपने सेटअप में लगाया, तो 2-3 फ़ोटोज़ मैंने क्लिक किए थे और उसमें जो इफ़ेक्ट यूज़ किया था वो आप मैनुअली नहीं कर सकते हो, उसके लिए सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। तो मैंने उसी से करके ये किया था, अपना बेसिकली नाम को ही हाईलाइट किया है। तो ये देख लो। और एक ख़तरनाक सा ये भी था लाइटिंग इफ़ेक्ट, तो मैंने वो भी लगाया। तो जब भी मैंने इसे मंगाया, तो मैं तो यूजुअली यूज़ करता हूँ मेम्ब्रेन। तो जब भी मैंने इसको फर्स्ट बारी हाथ में लिया तो ये लिटरली बहुत भारी लग रहा था। तो मैंने सोचा इसका पहले चेक करता हूँ, भाई ये 2-4 किलो का तो नहीं है। तो मैंने इसे तौला, तो ये आधे केजी का था। तो इसके कीज़, और इसमें मैंने इसको कीज़ निकाला है, तो मुझे पता चला कि ये एबीएस प्लास्टिक से बने हुए कीज़ हैं। और इसमें जो रहता है ना लेटर्स लिखे हुए, वो कभी मिटेगा नहीं। पर वो जो F1 F2 F9 ये सब लिखा हुआ है, ये मे भी मिट सकते हैं, क्योंकि ये प्रिंटेड है। तो ये मिट सकते हैं, बाकी इसमें जो लेटर्स लिखे हुए हैं और नंबर्स लिखे हुए वो नहीं मिटेंगे। तो ये एक अच्छी बात है। तो अभी मैं ये भी बता देता हूँ इसके कि ये बता देता हूँ कि इसमें लाइटिंग मोड कितने हैं। तो इसमें आई थिंक सो मैंने गिना नहीं है, पर 12 हैं शायद से, क्योंकि बहुत सारे इसमें हैं। और आप इसे कस्टमाइज़ भी कर सकते हो, अलग अलग इफ़ेक्ट बना सकते हो। और एक जो इसमें रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, तो उसका तो मैंने यूज़ नहीं किया है, पर वो भी एक ख़तरनाक सा कुछ इफ़ेक्ट क्रिएट करता है लाइट के लिए। ये रहा। और इसमें पहले आप फटाक से इसके देख लो कितन के इफ़ेक्ट देख लो कि क्या क्या इसमें लाइटिंग इफ़ेक्ट्स मिल जाते हैं। तो हाँ, आप लोगों ने लाइटिंग इफ़ेक्ट देख लिए, अभी इसका साउंड सुनो। बहुत अच्छा साउंड है। ये तो ओवरऑल ऊपर की बातें हो गई। अगर आपको इन डेप्थ इसका रिव्यू चाहिए कि इसमें पोलिंग हर्ट्ज़ कितने हैं, और ये ये ऐसा तो इसमें लिखा हुआ है कि 1000 है, पर अगर मैं इसे चेक करके आपको बताऊं, और अगर इसका एंटी घोस्टिंग मैं आपको चेक करके बताऊं, क्योंकि इसमें ऑल की एंटी घोस्टिंग दी हुई है। तो अगर आप चाहते हो कि मैं इसे चेक करके एक प्रॉपर वीडियो बनाऊं, तो कमेंट ज़रूर कर देना। और अगर आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हो, तो मेक श्योर कि लाइक सब्सक्राइब कर लेना। हैप्पी गेमिंग। Problema de nada, dime si vienes a mi cama, a mi cama, la fama, la fama.